5,000 बर्ड्स 40 दिन, और अगर ये 5 स्टेप्स फॉलो कर लिए तो रिजल्ट पक्का आएगा। स्टेप 1, शेड कंस्ट्रक्शन। शेड हमेशा ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में होना चाहिए। शेड्स 2 टाइप के होते हैं, एक ओपन शेड, ये होता है इजी शेड। स्टेप 2, चिक सिलेक्शन। गुड क्वालिटी हेल्दी चिक्स लो। सस्ते चिक्स लोगे आगे जाके पक्का लॉस देंगे। स्टेप 3, फीड मैनेजमेंट। 70% ऑफ द एक्सपेंस फीड पे होता है, इसीलिए इस पे कॉम्प्रोमाइज मत करो। स्टेप 4, वैक्सीनेशन। डे 6 पे आई ड्रॉप और डे 21 पे बूस्टर डोज करना ही करना है। स्टेप 5, सेल प्लानिंग। 35-40 डेज में बर्ड आइडियल वेट पे आ जाता है, तो पहले से ही ट्रेडर से कांटेक्ट कर लो। एंड अगर इंटीग्रेशन या कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है तो टेंशन ही नहीं। फॉर्मूला सिंपल है, लेकिन एग्जीक्यूशन में कंसिस्टेंसी चाहिए। शेड, चिक्स, फीड, हेल्थ, सेल, हर स्टेप पे ध्यान दो। कमेंट करो कॉस्ट, एंड नेक्स्ट वीडियो में मैं डिटेल्ड कॉस्ट ब्रेकडाउन करके दिखाऊंगा।